तो मैंने सुना है सिटी का सबसे अमीर बंदा माइकल के पास लैम्बोर्गिनी टैरजो एंड थार रॉक्स है, वो भी बस कुछ ही देर के लिए, क्योंकि आज मैं उन दोनों कार्स को चोरी करने वाला हूँ। बस हमें रात होने का वेट करना है एंड जैसे ही रात होगी मैं उस कार को चोरी कर लूंगा। तो चलो यार अपना कॉस्ट्यूम चेंज करके आते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग इंडिया से वीडियो को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दो। देखते हैं हमारे कितने भाई इंडिया से वीडियो को देख रहे हैं। तो अभी मैंने अपना कॉस्ट्यूम चेंज करके हॉरर स्केलेटन का कॉस्ट्यूम पहन लिया है, ताकि अगर माइकल हमें देख भी ले तो डर के मारे हमारे करीब ना आए। एंड अब चलते हैं माइकल के होम पे। तो यार जैसे ही मैं माइकल के घर पे पहुंचा तो मैंने देखा वहां पे दोनों कार सच में खड़ी हुई थी। एंड फिर मैं चुपके से माइकल के गैरेज में जाता हूँ तो मुझे लगा कि छत के ऊपर से किसी के रोने की आवाज आ रही थी। एंड मैं डरते डरते छत पे गया तो मैंने देखा वहां पे सैंड्रेना थी, जिसने माइकल को जान से